अभी आया हुआ है एक LG का 6.2 kg सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन चेक करने के लिए। उसमें थोड़ा चलने से साउंड देता है, तो अभी इसको ऑन करेंगे। ऑन किया करके ओल्ड मॉडल का है, स्पिन फास्ट दिया हुआ है, स्पिन सही चल रहा है इसका, देख सकते हो स्पिन में कुछ प्रॉब्लम नहीं है, स्पिन सब सही है। तो इसको वॉश में चलाएंगे, वॉश में चला के इसको चेक करेंगे। ये जो मशीन में एक साउंड दे रहा है वही साउंड का ही प्रॉब्लम था। इसका साउंड कैसे सॉल्व होता है, उसको इसका कुछ अंदर में घुसा हुआ है। वॉच जब चलता है चलने के साथ साथ एक खनखना साउंड दे रहा है, इसका कुछ अंदर में घुसा हुआ है, उसको निकाल के वॉश कर देंगे तो इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा।